नमस्कार एन ट्वेंटी फोर जिंतूर न्यूजमध्ये आपले स्वागत आहे मी रहीम शेख पाहूया आजच्या ताज्या घडामोडी आज अकरा एप्रिल रोजी सकाळी अकरा वाजता जिंतूर पोलीस स्टेशनमध्ये मुख्यमंत्रीच्या आदेशानुसार व्यापारी महासंघाची बैठक घेण्यात आली या बैठकीत जिंतूर शहराचे डी वाय एस पी पोलीस निरीक्षक व व्यापारी महासंघाचे रमेश दरगड रमन तोशणीवार बबलू पत्रकार इत्यादी वो, व्यापारी उपस्थित होते जिंतूर शहराची समस्या व शहरात को समस्या आहे हे व्यापारी ने पोलिस निरीक्षक समोर को मत मांडले ते अपन पहूया बोलना चाहूंगा कि अपने, अपने काम, काम से समय काल कर तो आप हमारे तो हमारे तो आह्वान पर हम लोगों से मिलने के लिए आए हैं और, और मेरे को तो बताया कि माननीय मुख्यमंत्री साहब का विजन है कि महाराष्ट्र प्रदेश में उनकी शुरुआती 100 दिनों के अंदर प्रशासन से संबंधित जो भी कमजोरियाँ थी जो भी चीजें नहीं, नहीं हो, हो पा रही थी, थी उनको एक-एक पूरे-पूरे जोर-शोर जोर से शुरुआती 100 दिनों में उसके प्रति गंभीरता से काम किया जाए, तो इस संदर्भ में माननीय मुख्यमंत्री साहब के नेतृत्व में, तो से में से सभी डिपार्टमेंट्स ने अपने अपने कार्यशैली में सहयोग के बिना शासन का कोई डिपार्टमेंट चाहे वो पुलिस हो चाहे वो शासन हो वो कार्य नहीं कर सकता मंत्र में मिले जो भी मुश्किलें आपको आ रही हैं उनका हम कैसे निराकरण कर सकें और आप सब लोगों का सुझाव कि इस तरीके से अगर कार्य को किया जाए या फिर पुलिसिंग में ये चीज अपनाई जाए तो आप लोगों के लिए बेटर एटमोस्फेयर क्रिएट हो पाए तो मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि सभी लोग जो भी अपने मन में बात है अच्छी है बुरी है काइंडली हम तक कन्वे करें ताकि हम उस पे समाधान के संदर्भ में विचार कर सके आप विभाग पुलिस अधिकारी आदरणीय जीवन बेनीवाल साहेब आपल्या पोलिस ठाण्याचे पोलिस निरीक्षक सुखाळे साहेब सर्व पोलिस अधिकारी आणि या ठिकाणी उपस्थित व्यापारी महासंघाचे अध्यक्ष सर्व पदाधिकारी आणि व्यापारी मित्र सर आपने जो कहा हमसे आप सुनना चाहते हैं लेकिन हम सब व्यापारी के दिल में इतना पुलिस के बारे में इज्जत है और इतनी ज्यादा मतलब अपेक्षा है कि जैसे श्रवण दत्त साहब यहाँ से चले गए उसके बाद में आज मेरे हिसाब से आपकी पहली मीट है कि जो सीधा अपन व्यापारी से बात कर रहे हैं यहाँ पूरा प्लेटफॉर्म तैयार था आदरणीय श्रवण दत्त साहब जी ने जो यहाँ किया था उसके वास्ते जो यहाँ जो भी दमनगिरी करने वाले जो भी बदमाश लोग जात का हो उनके लिए अच्छा सबक सिखा के गया थे लेकिन बीच में गई दो तीन महीने के, तो के पीरियड में आपका आगमन हुआ हम सभा सभी व्यापारी की अपेक्षा थी कि आपने कभी मीट लेके यहाँ जिंतूर में क्या पोजीशन है सबके लिए क्या अड़चनी है वो जान के लेना लेकिन वो लक्षण आज आया है इसके लिए आपको मैं व्यापारी की तरफ से धन्यवाद देता हूँ तो मराठी बोलते सर भी कस है सर यह शंबर दिवसों कार्यक्रम शुरू जिंतूर शहरा मध्य शंबर चोरे जी ही जी परिस्थिती आहे ही सुधारण्यासाठी निश्चितपणे व्यापाऱ्याचंही सहकार्य पाहिजे नागरिकांचंही पाहिजे पोलिसांची पोलिसिंग पण पाहिजे पण पोलिसिंग जास्तीत जास्त करणं जरुरी आहे आत्तापर्यंत या ठिकाणी आलेले पोलिस निरीक्षक अतिशय चांगलं काम केलं परंतु ज्या परिस्थितीमध्ये या ठिकाणी स्टाफ कमी आहे आता आपण वरिष्ठ अधिकारी आहात तर वरिष्ठ अधिकारी असल्यामुळं आपण त्याची नोंद घेतली पाहिजे या ठिकाणी पोलिस कर्मचारी कमी असल्यामुळं इथं जे बंदोबस्त करण्यासाठी यांना अडचणी येतात त्या अडचणी दूर झाल्या पाहिजे आणि जेणेकरून व्यापाऱ्यामध्ये आज काशी परिस्थिती आहे सर की कायद्याचं रक्षण कर करायसाठी सगळ्याची इच्छा आहे सगळ्याची तयारी आहे पण कायद्याची अंमलबजावणी करावं कोण हे पुढे प्रश्न येतो पण कायद्याची अंमलबजावणी करण्यासाठी आपलं पोलीस खातं आहे हे सर्वांना माहिती आदरणीय मुख्यमंत्र्यांनी सांगितलं की महाराष्ट्रामध्ये शांतता सुव्यवस्था राहण्यासाठी सध्याची परिस्थिती अतिशय सर्वत्र आपण पाहतो अतिशय खराब परिस्थिती आहे पण पर असं जरी असलं तरी कायद्याचा चांग पद्धति ने होण्यासाठी पोलिसांनी पुलिसिंग करून व्यापारी नागरिक अड़चणी शासनाचा उद्देश है आपने कहा कि व्यापारियों को सबसे अड़चन क्या है पुलिस से और चाहते क्या है इसके बारे में बोलिए विद्यमान पालक मंत्री महोदया से भी बात की कि हमारे पास स्टाफ बढ़ाया जाए परंतु हमारे जिंतूर शहर का दुर्भाग्य ये है कि हमारे पास रिटायरमेंट को आए हुए कर्मचारी दिए जाते हैं या फिर जो कर्मचारी बाहर पुलिस स्टेशन को काम नहीं करते जिन्हें गढ़चिरौली भेजना चाहिए वो ऐसे कर्मचारी शिक्षा के तौर पे जिंतूर में दिए जाते हैं जो किसी काम के नहीं रहते तो उसके वजह से क्या होता है सर कि हमारे पुलिस महकमे की इमेज खराब होती जा रही है दिन ब दिन की क्योंकि पी साहब को यहाँ पे हाथ के नीचे कर्मचारी नहीं रहने से लॉ लॉ लौ एंड ऑर्डर जो जितना निभाना चाहिए वो खुद मेहनत करते हैं आप भी रात में रोक फिर रहे हैं पेट्रोलिंग हो रही है लेकिन जितना स्टाफ रहने के बाद उनके नाइट या डे शिफ्ट एस पी साहब तक पहुंचा है कि जिंतूर शहर में नए लड़के नए खून के, के नौजवान लड़के जो भर्ती हुए जिनमें कुछ कर दिखाने की इच्छा शक्ति है ऐसे अधिकारी और ऐसे कर्मचारी भेजे जाए दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जिंतूर शहर में जो मोटरसाइकिलें चलती है वो बहुत बड़े वेग से चलती है मतलब बहुत उसकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है और एक मोटरसाइकिल पर चार या पांच बच्चे जिनकी उम्र भी नहीं है अठारह साल ऐसे लड़के गाड़ियां चला रहे हैं अभी परसों हमारे दरगढ़ जी और उनकी वाइफ आ रहे थे रोड पर उनको ठोक दिया दोनों बहुत बुरी तरह से जख्मी हुए सर पर होता है क्या है कि कोई समाज का बड़ा आदमी आता है जान दो मेरा बच्चा है माफ कर दो और ये लोग माफ कर देते हैं क्योंकि व्यापारी को समाज में ही रहना है व्यापार तो हमको समाज से ही करना पड़ता है इसलिए हमें भी उनकी माननी पड़ती है तो मैं ये चाहूंगा कि ऐसी जो बिना लाइसेंस की गाड़ियां हैं बिना नंबर प्लेट की गाड़ियां हैं या जिन गाड़ियों की एज खत्म हो चुकी वो भी गाड़ियां मार्केट में दौड़ रही है उन पर कार्रवाई की जाए नई बुलेट निकली है सर उसको फटाकड़े का सायरन है मेरी माँ हार्ट की पेशेंट है और बहुत से घरों में हार्ट के शिकायतें हैं बीपी की शिकायतें वो नौजवान लड़के क्या कर रहे हैं वो सायरन ऑन कर रहे हैं और हर सौ मीटर पर या सौ फुट पर इतनी जोर से आवाज़ आ रहा है कि एक आधे तोप का आवाज उसके सामने फीका पड़ जाए कान के पर्दे फटने की नौबत इस सायरन से हो रही है कुछ गाड़ियों के हॉर्न इतने खतरनाक है कि वो किसी जानवर का आवाज़ निकालते हैं या फिर पुलिस की सायरन का आवाज़ निकालते हैं तो मैं दूसरी जगह पेपर में पढ़ा कि ऐसे साइलेंसर निकाल कर उसके ऊपर रोड रोलर चलाया जा रहा है मैं चाहूँगा कि इतना नहीं कम से कम उनको कार्रवाई करके पाबंद की जाए तीसरी बात यह है कि रात की जो पेट्रोलिंग है वो मेन रोड पर होती है हमारी तरफ गली कूचों में नहीं होती है जैसा कि नए इलाकों में तो वो पेट्रोलिंग बढ़ाई जाए और व्यापारियों से जो सहयोग चाहिए हम सीसीटीवी सी सर आ... सब व्यापारी तो यहाँ उपस्थित है ही है उसके साथ कुछ इसमें असल मेरे जैसा कुछ एक कोई एजुकेशन सोसाइटी भी चलाता है और तो और भी कोई अलग अलग काम करने वाले लोग हैं इन दिनों देखा जाए तो लड़कियों की सुरक्षा का मामला जिंतूर में काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है वहाँ पर उनको प्रोटेक्शन की जरूरत है स्कूलों में जब लड़कियाँ आती है तो से जो रोड रोड में घूमते हैं उनको पाबंद किया जाए वो बहुत ज़्यादा जरूरी है इसी तरह आठवीं के नौवीं के दसवीं के बच्चे आ, जो नहीं करना चाहिए ऐसी नशा कर रहे हैं और अलग अलग लोकेशन फिक्स है कोई क्रॉटिंग का एरिया हो चाहे नेमगिरी रोड हो इधर मैनापुरी रोड हो इन एरियों में जाके वहां बैठ के रात में सात बजे आठ बजे हम खुद नोटिस करते हैं फिर जाते वक्त कि बच्चे बैठे हैं छोटे छोटे और नशा कर रहे हैं इसमें से क्राइम बढ़ते जा रहा है दिन इस इसपे भी थोड़ा शंबर दिन का व्यापारीच्या सुरक्षेसाठी असो किंवा उद्योगवाढीसाठी असो किंवा काही अडचणीसाठी असो त्यांनी त्यांच्या शंभर दिवसाच्या याच्यामध्ये ज्या कार्यक्रम पोलीस स्टेशन गृह खात्यातर्फे आयोजित केलेला आहे या कार्यक्रमाला उपस्थित चिंतूर तालुक्याचे पोलीस उप उप साहेब बेनिवाल साहेब सी आय सुपाली साहेब मैत्री साहेब व पोलीस कर्मचारी व्यापारी पत्रकार बंधू आज आपण साहेबांच्या निमंत्रणावरून थोड्या अवधीत जमा झालो आणि ज्या पोखरवारसाहेब बबलूभाई रमण भाऊ यांनी सगळ्या ज्या आपल्या व्यापारी बांधवांच्या किंवा शहराच्या सामाजिक कार्यासाठी बी जे बी विचार त्यांना सांगायचे त्यांनी ते सांगितले त्यामुळं त्या विचारांना पुन्हा ते रिपीट करणं आवश्यक नाही त्या मला सर्व उपस्थित राहिले त्या सर्वांचे आभार आणि यांनी मी कार्यक्रम आयोजित केला यांचं पण आभार व्यक्त करू माझे मनोबत